हाय, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी। कैसे हैं आप सब? हम लोगों का मॉर्निंग रूटीन ऐसे ही होता है। मीना जो है मुझे छोड़ती नहीं है सुबह से। जब तक इसका ब्रेकफास्ट होके इसे नींद ना आ जाए तब तक ये जस्ट लाइक दैट। सो इट्स सच अ प्लेजर टू गेट सच अ लवली चाइल्ड। पता नहीं क्यों लोग कहते हैं कि बिल्लियाँ मनहूस होती हैं, अच्छा नहीं है इनको अपने साथ रखना। प्लीज़ अपनी सोच चेंज कीजिए। इतने प्यारे, सॉरी बेबी सॉरी, इतने प्यारे बच्चों को कोई कैसे मनहूस बोल सकता है? आप एक बार इनको अपनाइए तो सही। देखिए ये कितना प्यार देते हैं। थैंक यू वेरी मच। हैव अ गुड डे।